हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ जिसको अगर आप 3 दिन लगातार पी लेंगे तो गले का इन्फेक्शन, गले में दर्द या पुरानी से पुरानी खांसी जो होती है उससे तुरंत आराम मिलता है। जो फेफड़े या छाती में जो पीला बलगम हो जाता है जमा, उसको भी ये तुरंत आराम देता है और फिर दोबारा नहीं होती। तो इसके लिए जो हम सबसे पहले तेज पत्ते का इस्तेमाल करेंगे, जो हर घर के रसोई घर में मौजूद होता है, जिसे हम सब्जियों में डालते हैं, जो हर सब्जी के जायके को बढ़ा देता है। तो आज हम इसी तेज पत्ते का इस्तेमाल करते हैं रेमेडी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने 6 तेज पत्ता का इस्तेमाल किया है, जिसे हम इंग्लिश में बे लीव्स भी बोलते हैं। तो सबसे पहले इसे हम पानी से अच्छे से धो लेते हैं ताकि धूल मिट्टी निकल जाए। ध्यान रहे जब इस रेमेडी को बनाएं तभी धोएं और इसको तुरंत निकाल लें। तो आइए हम सबसे पहले इसको अच्छे से धो लेते हैं साफ पानी से। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से धो के वॉश कर लिया है। अब जो दूसरी चीज़ है वो है अदरक। ये हमने अदरक लिया है, 2-3 इंच होगी, ये लगभग 20 ग्राम के करीब होगी। अदरक के फ़ायदे तो हर कोई जानता है। अदरक को अगर हम तेज पत्ते के साथ इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त कफ छटने की दवा बनकर तैयार हो जाती है। तो हम इसे भी अच्छे से छील के और धो लेते हैं। ये देखिए, हम इसको जो है अच्छे से छील लेंगे। ये देखिए, अदरक को जो है मैंने अच्छे से धो लिया है और इस हम जो है अदरक को इस तरीके से काट लेंगे, टुकड़े कर लेंगे अदरक के। ये देखिए, मैंने इन दोनों के जो है टुकड़े कर लिए हैं, तेज पत्ते का भी बारीक ये टुकड़े कर लिए हैं और अदरक के भी। ये देखिए, मैंने एक साफ बर्तन लिया, इसमें 2 गिलास मैंने पानी डाल दिए हैं। इसमें मैंने लगभग 500 मिलीलीटर पानी डाला है। गैस को हाई रखना है जब तक पानी में उबाल ना आ जाए। कभी भी गाढ़ा ठंडे पानी में नहीं बनाना चाहिए, ना ही सामग्री डालनी चाहिए, उसका जो है असर कम होता है। देखिए, पानी में उबाल आ चुका। अब जो है हम गैस को स्लो फ्लेम पे कर देंगे और इसमें जो है अदरक डालेंगे। ये देखिए, जो मैंने बारीक टुकड़ों में काटी थी अदरक, ये डाल दिया मैंने। ये देखिए, अदरक डालने के बाद इसमें उबाल आ गया। अब जो हमने टुकड़े किए थे तेज पत्ते के, वो अब इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए, ये तेज पत्ता मैंने डाल दिया है। जब हमने तेज पत्ता डाला है तो ये देखिए ऊपर है, जब थोड़ी देर में जब ये उबल जाएगा और अच्छे से पानी, तो ये तेज पत्ता जो है नीचे बैठ जाएगा। ये तेज पत्ता एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। अदरक और तेज पत्ते में एंटीबायोटिक्स प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। सांस की नली में जो सूजन आ जाती है वो कम होती है और सांस से जुड़ी हर समस्या से राहत दिलाता है, जैसे फ्लू, खांसी, दमा और गले के दर्द को कम करता है। तेज पत्ता में विटामिन सी, कैल्शियम पाया जाता है, जिससे मसूड़े मजबूत होते हैं, स्वस्थ होते हैं। खून आना मसूड़ों से बंद हो जाता है, दुर्गंध आना मुंह से बंद हो जाती है, कोलेस्ट्रॉल को बर्न करता है, फंगल इन्फेक्शन के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है, वजन भी कम करता है। कहने का मतलब है कि ये कफ से ही नहीं लड़ेगा, बल्कि शरीर में जब ये जाएगा तो ये और भी फ़ायदा करेगा। इसीलिए मैंने इसके और भी फ़ायदे आपको बता दिए हैं। देखिए, एक टुकड़े के लगभग ये दालचीनी होगी, इसे हम तोड़ के डाल देंगे। ये दालचीनी इसके साथ पीने से और भी गुणकारी हो जाता है। ये ड्रिंक आपको दिन में 3 दिन पीना है। अब हम इसमें जो है 3 लौंग भी डालेंगे। ये देखिए, 3 दिन के हिसाब से हमने जो है 3 लौंग ली है। 3 से ज़्यादा ना डालें,
ये गले के इन्फेक्शन को कम करता है। कफ छटने में भी ये लौंग काफ़ी फायदेमंद होता है। इन सभी चीज़ों को उबाल दीजिए जब तक कि ये 2 गिलास पानी सूख कर 1 गिलास ना हो जाए, यानी आधा, जितना हमने पानी लिया था उससे आधा ना हो जाए। और गैस को जो है मीडियम कर दीजिए और इसे जो है ढककर रख दीजिए। इसका थोड़ा सा जो है ढक्कन खुला छोड़ दे ताकि भाप निकलती रहे। ये देखिए, हमने 5-7 मिनट के लिए इसको मीडियम आंच पे हमने रखा था। 5-7 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए, हमारा जो है जो सामग्री का सारा अर्ग था वो गाढ़े में आ चुका है और जो तेज पत्ता है वो नीचे बैठ चुका है। पानी भी सूख के आधा हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे एक गिलास में छान लेते हैं छलनी से। ये देखिए, मैंने एक गिलास में इसको जो है छान लिया है और इस बचे हुए को फेंकना नहीं है। इसमें अभी थोड़ा अर्ग और है तो हम इसे इस सब्जी या दाल में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगी। ये दिन में 3 बार, 3 दिन की दवाई है ये। अगर हम इसे 3 दिन खाली पेट, अगर हम इसको 3 दिन इस्तेमाल करेंगे लगातार तो हमारी जो है गले का इन्फेक्शन, बलगम और छाती, गले में दर्द, ये सभी समस्याओं से हमें तुरंत आराम हो जाएगा और दोबारा कभी नहीं होगा। हमें इसे जो है एक बार में नहीं पीना है। जैसे हम चाय पीते हैं ना, वैसे पीना है हमें इसको, सिप करके आराम से। सुबह उठते अगर हम इसे पियेंगे तो ये बहुत ही फ़ायदा करेगा। अगर आप बच्चे को दे रहे हैं तो 1 चम्मच ही काफ़ी है। 1 चम्मच गाढ़ा और 4 चम्मच गरम, हल्का गरम पानी डाल के आप उसको पिला दीजिए। अगर आप उसमें बच्चा नहीं पी रहा तो उसमें 1 चम्मच जो है आप शहद भी मिला सकते हैं उसमें। अगर आप 10 साल के बच्चे को पिला रहे हैं तो आप उसे 2 चम्मच गाढ़ा डाल सकते हैं। अगर बड़े को 10 साल से ऊपर को दे रहे हैं तो 4 चम्मच जो है गाढ़ा और थोड़ा सा ऊपर से जो है गर्म पानी डाल दें आप इसमें। और हल्का सा जो है 4-5 बूंदें नींबू की डाल दें। शहद भी बहुत ही अच्छा होता है हमारी सेहत के लिए। हमारे इन्फेक्शन को जो है, हमारे गले के लिए बहुत ही अच्छा होता है। हमारे गले की सूजन को दूर करता है। ऊपर से जो है हमें ये नींबू डालना है, जब हमें पीना है जब ही डालना है। इसकी जो नींबू की 5-6 बूंदे डालने हैं। ये विटामिन सी से भरपूर होता है, गले के इन्फेक्शन, सर्दी को दूर भगाता है। अगर आप मिठास चाहते हैं, बच्चों को दे रहे हैं तो आप उसमें ऊपर से शहद डाल सकते हैं। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं या शहद घर पर नहीं है तो आप ऊपर से जो है सेंधा नमक इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसे इंग्लिश में रॉक साल्ट भी बोलते हैं। शहद डालें या तो आप नमक डालें। शहद डाल रहे हैं तो नमक नहीं डालना, और नमक डाल रहे हैं तो आपको शहद नहीं डालना है। और नमक भी आपको सादा नहीं डालना है, आपको सेंधा नमक इस्तेमाल करना, वो भी 1 चुटकी। आपको जो है वाइट सॉल्ट या काला नमक इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ जो है आपको सेंधा नमक इस्तेमाल करना है। सेंधा नमक खांसी, गले के इन्फेक्शन के लिए रामबाण होता है, इसीलिए हमें ये नमक जरूर इस्तेमाल करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर बनाइए, घर में पूरे परिवार को इन्फेक्शन से बचाइए। किसी भी तरह की एलर्जी, गले में इन्फेक्शन की प्रॉब्लम होती है उसको ये दूर करता है। आप इसे फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं। जब पीना हो इसको थोड़ी देर पहले जो है निकाल लें, फिर इसे गर्म करके इसे पिएं और इसमें हल्का सा गुनगुना पानी डाल के और इसे मिक्स करके चाय की तरह, चुस्की की तरह, चाय की जैसे चुस्की लेते हैं उसकी तरह सिप करके थोड़ा थोड़ा करके खाली पेट ही पीजिए। अगर आप खाली पेट पीएंगे तो वही आपको ज़्यादा फायदा करेगा। अगर आपको ज़्यादा ही गले में दर्द है तो सुबह खाली पेट लें और सोने से पहले इसे ज़रूर पी कर सोएं, ताकि गले को सुरक्षित रख सकें, इन्फेक्शन से गला हमारा बचा रहे। तो फ्रेंड्स, ये उपाय आपको कितना फ़ायदा किया या कितना यूज़फुल लगी आपको ये वीडियो, कमेंट करके आप ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो लाइक करना और शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि औरों को भी इसका लाभ हो।
और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।